भाई धीरे धीरे आना। आज तो इसको पार करके ही रहूंगा। चल हट कर लो, मैं फाड़ता हूँ। आज तो साइकिल को पार करके ही रहूंगा। अरे ये क्या, मुझे चक्कर आने लगा। बेबी ये लो तरबूज पकड़ो। आज तो इसको चला के ही रहूंगा। कल्लू मुझे नींद आ रही है। रुक कल्लू, तेरे कंधे पर चढ़ता हूं। दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।